أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم لغافلين أو تقولوا لو أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون هل ينظرون إلا أن يأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا قل انتظروا إنا منتظرون कह दीजिए इनसे कि आओ मैं तुम्हें बतलाऊं कि तुम्हारे रब ने तुम पर क्या हराम किया है और क्या फ़र्ज किया है। ये कि तुम उसके साथ किसी चीज़ को शरीक न करो और वालिदैन के साथ उसने सलूक करो और फ़क्र की बुनियाद पर औलाद को कत्ल मत करो। हम तुम्हें भी रिस्क देते हैं और उनको भी, और बेहयाइयों और बड़े बड़े गुनाहों के करीब न फटको, खुले हों या छुपे, और किसी की जान न लो जिसकी जान लेने को अल्लाह ने हराम करार दिया है इल्ला ये कि हक का तकाजा हो। मसलन किसास में किसी को मारा जाए, उसका अल्लाह ने तुम्हें हुक्म दिया है, इसका अल्लाह ने तुम्हें हुक्म दिया है ताकि अक्ल होश से काम लो। और यतीम के माल के करीब भी मत जाना मगर ये कि बेहतर और मुनासिब तर तरीक़े पर उसके माल की ज़िम्मेदारी अदा करो, यहाँ तक कि वो यतीम बालिग हो जाए और अपनी पुख्तगी को पहुँच जाए। और नाप तौल इंसाफ के साथ करो, नापने और तौलने में किसी को धोखा मत दो,
ہم ہر شخص کو اس کی قدرت اور گنجائش کے اعتبار سے حکم دیتے ہیں اور مکلف بناتے ہیں. جب بات کہو تو عدل و انصاف کی کہو, چاہے معاملہ رشتہ دار کا ہو. رشتہ نہ دیکھو, انصاف کو دیکھو اور اللہ سے عہد کو پورا کرو. اللہ اس کی تم کو وصیت فرماتا ہے اور تاکید کرتا ہے تاکہ تم نصیحت حاصل کرو, اور یہ ہے میرا سیدھا راستہ, اس کی پیروی کرو اور دیگر راستوں پر مت چلو ورنہ وہ راہ خدا سے تمہیں بھٹکا دیں گے. یہ ہے جس کی تاکید اللہ تم کو کرتا ہے تاکہ تم غلط راہوں سے بچو. پھر ہم نے موسیٰ کو کتاب دی اور نیکوکاروں پر نعمت تمام کی اور ہر ضرورت کی چیز کی تفصیل و وضاحت کر دی اور اس کو ہدایت نامہ بنایا اور ذریعہ رحم و کرم تاکہ لوگ اپنے رب کے حضور پیشی پر ایمان لائیں. اور یہ مبارک کتاب قرآن عظیم جس کو ہم نے اب اتارا ہے اس کا اتباع کرو اور اس کے احکام کا لحاظ رکھو تاکہ تم پر رحمت الہی کا نزول ہو, تاکہ تم یہ نہ کہہ سکو کہ ہم سے پہلے دو گروہوں پر کتاب نازل کی گئی اور ہم ان کے مطالعے سے بالکل ناواقف تھے. یا تم یہ کہو کہ اگر ہم پر کتاب اتاری جاتی تو ہم ان سے زیادہ ہدایت یافتہ ہوتے. تو بہرحال تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے واضح بیان آ چکا, ہدایت آ چکی اور رحمت الہی متوجہ ہو چکی. اب اس سے بڑھ کر ظلم کرنے والا کون ہوگا جو ہماری آیتوں کو جھٹلائے اور اس سے کنارہ کش ہو جائے؟ ہم اپنی آیتوں سے ان کنارہ کش ہونے والوں اور اعراض کرنے والوں کو ان کی اس لاپرواہی کی وجہ سے بدترین سزا دیں گے. کیا وہ اس کے منتظر ہیں کہ ان کے پاس فرشتے آئیں یا تمہارا رب آئے یا تمہارے رب کی بعض نشانیاں آئیں, یعنی قیامت کی آخری علامات ظاہر ہو جائیں؟ جس دن تمہارے رب کی بعض نشانیاں آئیں گی اس دن کسی کو اس کا ایمان نفع نہیں پہنچا سکے گا جو پہلے سے ایمان نہیں لایا تھا یا جس نے اپنے ایمان کے ساتھ بھلائی کے کام نہیں کیے تھے. کہہ دیجئے کہ انتظار کرو, ہم بھی تمہارے انجام بد کا انتظار کر رہے ہیں. سورة الانعام کی آیات کریمہ آیت نمبر 148 سے آیت نمبر 158 تک پڑھی گئی اور ان کا رواں ترجمہ پیش کیا گیا. سورے کے اختتامی حصے کی یہ آیات ہیں, ایک سبق اس سورے کا اور باقی رہ گیا ہے جو انشاءاللہ کل پیش کیا جائے گا. پوری سورے کا نچوڑ ان آیات میں پیش کیا جا رہا ہے. اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو ہدایتیں عطا فرمائی گئی ہیں جن کا تذکرہ مقدمے کے طور پر سورۃ الفاتحہ میں فرمایا گیا, پھر تفصیلات سورۃ البقرہ میں بیان کی گئیں, سورہ آل عمران میں بہت سی تفصیلات آئیں, سورۃ النساء میں بہت سی تفصیلات پیش کی گئیں, سورۃ المائدہ میں بہت سے حقائق کا تعارف کرایا گیا, اور اس کے بعد سورۃ الانعام کے اسباق سامنے آتے رہے. اب یہاں پر ان آیات میں جبکہ پہلے کے اسباق میں یہ بات بیان کر دی گئی ہے کہ جن لوگوں نے شرک کا رویہ اختیار کیا, جن لوگوں نے بھٹکنے کو ترجیح دی, جنہوں نے ہدایت کا دامن چھوڑ دیا, پھر اس کے بعد وہ کن کن کھائیوں میں گرے اور کس کس دلدل میں پھنسے اور کس طرح سے انہوں نے اپنی عقلوں کا مذاق اڑایا اور اپنی انسانیت کی دھجیاں اڑائیں, ان کی مثالیں گزر چکی ہیں کہ پھر وہ کیسی کیسی رسومات میں, کیسی کیسی خرافات میں مبتلا ہوئے کہ ان کی عقل پہ ترس آئے, رونا آئے, اور بچے بھی ان کو دیکھ کر ہنسیں اور قہقہے لگائیں. یہ مشرکانہ عقائد, مشرکانہ افکار, مشرکانہ زندگی کے بدترین نتائج ہیں. شرک ہو یا کفر ہو, انکار و الہات کی کوئی سی بھی شکل ہو, جو بھی چیز اللہ سے دور کرتی ہے وہ تاریکیوں میں بھٹکاتی ہے اور انسان کو زوال کا شکار کرتی ہے اور گڈھوں میں گراتی ہے اور اس کو زخمی کرتی ہے اور اس کو کسی قابل نہیں رکھتی ہے. اس لیے حق یہ ہے کہ
अल्लाह वहदहु ला शरीक लहू की तरफ रुजू किया जाए, अल्लाह की ज़ात और सिफात और उसके अस्माए हुस्ना और उसके अफ़ाल और तसर्रुफात पर ईमान लाया जाए, यकीन किया जाए और उसी पर भरोसा किया जाए और उसी से लौ लगाई जाए और उसी को असल मलजा और मरजा समझा जाए, और जो हिदायत उसकी तरफ से आती रही है उसी हिदायत की तरफ तवज्जो की जाए, माजी में जो किताबें आई हैं उन पर ईमान लाया जाए कि वो किताबें बरहक थीं, बाद में उनमें तहरीफ की गई, जो अंबिया आते रहे रसूल आते रहे उन पर ईमान लाया जाए कि वो अल्लाह के कासिद थे, फरिस्तादा थे, नुमाइंदा थे, रसूल थे, पैगाम बरहक लेकर आए थे और उनकी तालीमात में तहरीफात कर दी गई और उनकी सही शक्ल को दुनिया में महफूज नहीं रखा गया। आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने मक्का मुकर्रमा की सरज़मीन पर, जो पूरी दुनिया के बीचों बीच वाक़े है, इसलिए बरपा फरमाया था कि अब आपके मुखातब जिन्न इंस में तमाम लोग हों, मशरिक़ से मगरिब और शुमाल से जनूब तक जितनी भी आबादियां हैं और आबादियों के जितने अफराद हैं, मर्द हों या औरतें हों, बूढ़े हों या जवान हों या बच्चे हों, सब के सब आखिरी नबी के मुखातब हैं, आखिरी नबी के मधु हैं, आखिरी नबी उनके लिए पयाम लेकर तशरीफ़ लाए हैं, उन सब तक पयाम पहुँचना ज़रूरी है, उनके सामने किताब हक़ का और नबी बरहक़ का तआरुफ़ ज़रूरी है। और अल्लाह ने अपने आखिरी नबी पर जो किताब उतारी वो आलमी किताब है, दायमी किताब है, और उस किताब को पूरी दुनिया के सामने हर फर्द बशर के सामने पेश करना है, इसी किताब की दावत देना है। अब ये किताब जिन हकायक़ पर मुश्तमिल है, वो हकायक़ अकायद से, इबादात से, मुआशरत से, मामलात से, सियासत से, तमद्दुन से, तालीम से, हुक्मरानी से, हर हर चीज़ से मुतालिक है। ज़िंदगी इंसान की जितने भी पहलू रखती है, कोई पहलू भी ऐसा नहीं है जो तशना छोड़ा गया। यहाँ अल्लाह ये फरमा रहा है कि आओ अब हम तुमको बतौर ख़ुलासा बता दें कि अल्लाह ने क्या चीज़ें ममनू फरमाई हैं, हराम फरमाई हैं, पाबंदी किन चीज़ों पर लगाई है और किन चीज़ों को लाजिम करार दिया है, उनकी दावत दी है और उनको फ़र्ज फरमाया है या उनकी तरगीब दी गई है। जिन हकायक़ को बयान करने के लिए अल्लाह किताब उतारता है, फरमाया गया कि आओ मैं हम तुम्हारे सामने उनकी कुछ तफसीलात पेश कर दें, बुनियादी हिदायात तुम्हें समझा दें। तो पहली बात इन आयात करीमा में ये इरशाद फरमाई गई कि अल्लाह ताला ने जो चीज़ तुम्हारे लिए ममनू करार दे दी है, हराम करार दे दी है, जिसको किसी तरह कबूल नहीं किया जा सकता, वो शिर्क है। वो शिर्क है कि अल्लाह के साथ तुम किसी को शरीक करो, अल्लाह की ज़ात में या अल्लाह की सिफात में या अल्लाह ताला के तसर्रुफात व अफ़ाल में या अल्लाह के नामों में, अल्लाह की खसूसियात में, अल्लाह के कमालात में, किसी को जिंदा को मुर्दा को जमादात में नबातात में हैवानात में से किसी को भी अल्लाह का साजी बना दो, शरीक करो, इससे बड़ा कोई पाप नहीं है, इससे बड़ा कोई गुनाह नहीं है। सबसे ज़्यादा शिद्दत से जिस चीज़ को हराम करार दिया गया है वो शिर्क है। और खूब याद रखा जाए कि इबादत के शिर्क का तो बड़ा तस्करा होता है, और ख़ास तौर पर हुक्मरान परस्त बिगड़े हुए मुनाफिक जो मौलवी बनते हैं वो इबादत के शिर्क को तो खूब जिक्र करते हैं, लेकिन हुक्मरानी के शिर्क और सियासत के शिर्क और तमद्दुन के शिर्क और अदालत के शिर्क पर गूंगे हो जाते हैं, बहरे हो जाते हैं, फिर लगता है कि अब उनके अंदर कुव्वत गोयाई नहीं है, अब उनके अंदर सुनने की सलाहियत ख़त्म हो चुकी है, अब उनके कलम टूट चुके हैं और उनकी ज़बानों पर ताले लग गए हैं। उस वक्त जब उनसे कहा जाता है कि तुम्हारा हाकिम जो शिर्क कर रहा है, वो जिस तरह अल्लाह के साथ मुलहदाना मामला कर रहा है और अल्लाह की शरीयत का जिस तरह वो इनकार कर रहा है, जिस तरह उस शरीयत के वो न सिर्फ बाल तराश रहा है बल्कि खा रहा है, और जब ये कहा जाता है कि उनके खिलाफ पूरी शिद्दत के साथ खड़े हो जाओ और ये समझो कि इनकी इताअत करना हराम है, तो उस वक्त फिर
बहुत से ऐसे मुनाफिक हैं जो गूंगे नजर आते हैं, कतराते हैं, इधर उधर भागते हैं। कुरान पाक में एक जगह अदालती निज़ाम के बारे में, और ये क्या है, अदालत तो अल्लाह की और रसूल की है, इसका तज़किरा करते हुए ये बात इरशाद फरमाई गई है, वइदा कील लहुम तआलौ इला मा अंज़लल्लाहु व इला रसूल रअयतल मुनाफिकीन यसुद्दून अनक सुदूदा। ये वो लोग हैं कि जिनसे जब ये कहा जाता है कि आओ अल्लाह की अदालत में, आओ रसूलुल्लाह की अदालत में, तो आप देखेंगे इन मुनाफिकों को इकतरा कर इधर उधर भागते हैं, इसके लिए तैयार नहीं। तो पहला जुर्म शिर्क, और उसके बाद ये फरमाया गया कि अल्लाह ने अपने बाद माँ बाप के हक की तलकीन फरमाई है कि अल्लाह तो खालिक है, अब जो वालिद है और वालिदा है और जिनकी कुर्बानियां हैं और जिनके साथ एक गहरा ताल्लुक़ है, तख्लीक के बाद विलादत का ताल्लुक है, फरमाया गया कि उनके साथ उसने सुलूक करना। कुरान पाक में बहुत से मकामात पर इसका तज़किरा है, और कहीं कहीं इसके साथ है कि अगर वो तुम्हें शिर्क पर आमादा करें तो तुम उनकी ये बात न मानना, शिर्क तो कर ही नहीं सकते, किसी के कहने से नहीं कर सकते, लेकिन उसके बावजूद भी उनके साथ हुस्न सुलूक करना, कि अगर वो शिर्क के लिए भी कहें तब भी उनके साथ बेअदबी गुस्ताखी मत करना, उनके साथ अच्छा सुलूक करना, ताकि अल्लाह ताला धीरे धीरे उनको भी तौहीद की पहचान नसीब फरमा दे, और जो तुम पर हक आयद होता है वो हक तुम अदा करते रहो। तीसरी बात ये इरशाद फरमाई गई है कि जाहिलियत की जो मुजरिमाना रस्म रही है, जाहिलियत ने जिस कातिलाना मिजाज को पैदा किया है कि अपने बच्चों को मार डालते थे, बच्ची पैदा हुई जिंदा दरगोर कर दिया, और इसी तरह गुर्बत और फ़क्र की वजह से बच्चा पैदा हुआ उसको भी मारा, तो ये जो बच्चों के मारने और कत्ल करने का मुजरिमाना और कातिलाना मिजाज शिर्क और कुफ्र के पेट से पैदा हुआ है, फरमाया गया कि यह अमल मत करना, ए मुजरिमों अगर तुम ऐसा करोगे तो बदतरीन सजा तुम्हें दी जाएगी, तुम अपनी औलाद के मालिक नहीं हो बल्कि अल्लाह मालिक है, तुम्हें वो करना है जो अल्लाह हुक्म फरमाएगा। तो जाहिर है कि जिस वक्त पुराने तरीक़े पर यह अमल किया जाता था कि बच्चा पैदा हुआ मार दिया, बच्ची पैदा हुई उसको मार दिया, उसके बाद नए दौर की जाहिलियत ने नए तरीक़े अख्तियार किए, बच्चा पैदा ही ना हो, पैदा हो तो माँ के पेट में मार दिया जाए, इसकात कर दिया जाए, दवाएं ऐसी दी जाएं, और लड़का हो तो उसको पैदा होने दिया जाए, और बच्ची की शनाख्त हो जाए तो उसको ख़त्म कर दिया जाए। इस दौर के जो गंदे नापाक और मुजरिम कातिल हैं, जिन्होंने फैमिली प्लानिंग के नाम से लाखों करोड़ों बच्चों के कत्ल का अमल कर रखा है, यह दुनिया के सफाक और कातिल और मुजरिम हैं, जो इस बुनियाद पर के पैदाइश ज़्यादा होगी, आबादी ज़्यादा होगी, तो फिर मुल्क की जो पैदावार है वो उनके लिए काफ़ी नहीं होगी। ये मुजरिम और कातिल पैदावार पर काबिज़ होते हैं, यह लुटेरे और डकैत लोगों की दौलत को लूटते हैं और बेशुमार अराजी अपने कब्ज़े में लेते हैं, और अपने जो मंसूबे और प्लान हैं वो पूरे करते हैं। ये लोगों को आज़ादी के साथ खेती बाड़ी नहीं करने देते, कारखाने नहीं बनाने देते, और करोड़ों करोड़ मीलों पर फैली हुई ज़मीन को बर्बाद करते हैं, और पैदावार को तबाह करते हैं, और गरीबों को मरने देते हैं। ये वक्त के इबलीस के शागिर्द और शैतान और मुजरिम हैं, ये वो खबीसुन नफ्स किस्म के लोग हैं जिन्होंने मुख्तलिफ उनवानात को इख्तियार करके इंसानी आबादियों को कत्ल किया है। हालांकि अगर ये आदिलाना और मुनसिफाना पॉलिसियाँ इख्तियार करके लोगों को आज़ादी दें तो उसका नतीजा ये होगा कि हर एतबार से डेवलपमेंट होगा, हर एतबार से तरक्की होगी, हर एतबार से पैदावार बढ़ेगी, हर एतबार से अफरादी कुव्वत बढ़ेगी, और अफरादी कुव्वत के बढ़ने से तिजारत बढ़ेगी, सनत बढ़ेगी, ज़राअत बढ़ेगी, फ़न बढ़ेगा, पेशे बढ़ेंगे, और ज़्यादा से ज़्यादा पैदावार होगी,
तो ये हैं वो मुजरिम और डकैत जो हुकूमत पर काबिज होकर फिर लोगों की रोजी उनके मुंह से छीनते हैं और उनको बेकार करते हैं और ज़मीनों को बेकार कर देते हैं और आज़ादियां सल्ब कर लेते हैं और आज़ादी का कुछ हिस्सा देते हैं तो पैसे लूटते हैं और बीच में ये डकैत बनकर हायल हो जाते हैं। ये उनका मुजरिमाना अमल है। तो कदीम जाहिलियत तो सीधी सादी थी, वहाँ तो उल्लड़ किस्म के उजट किस्म के लोग थे जो अपने फ़क्र की वजह से बच्चे को मार देते थे। यह उनका सफाकाना अमल था, यह उनका एक बड़ा मुजरिमाना अमल था। लेकिन आज के दौर की जो हुकूमतें हैं जिनमें बड़े बड़े नुमाइंदे बैठे हुए हैं, इन्होंने जो डकैती मारी है कौमों की दौलत पर, मुल्कों की पैदावार पर, ज़मीनों पर और काम के इम्कानात पर जो डकैती मारी है, ऐसी डकैती पूरी तारीख में, इंसानियत की तारीख में कभी नहीं मारी गई थी। इसलिए इस हकीकत को याद रखा जाए। अल्लाह फरमा रहा है कि हम हैं खिलाने वाले, तुम अपने दाने ज़मीन में फेंकते हो, खेती कौन उगाता है, समंदर से भाप कौन उड़ाता है, बादल कौन हकाता है, बारिश कौन बरसाता है, दरख्तों में फल कौन अता करता है, तुम, तुम्हारा बाप, तुम्हारी हुकूमत, तुम्हारी ताकत, तुम्हारा फन, जाहिर है कि कुछ नहीं। सिर्फ अल्लाह का फैजान जब होता है सो होता है, और जब वो तय करता है कि तूफान की लपेट में आबादियों को खदेड़ देना है तो वो ये भी करता है, और जलजले के झटकों में जब वो चाहता है कि पेवंद ज़मीन बना दिया जाए शहरों को तो वो ये भी करके दिखा देता है। ताकत उसके हाथ में है, वो है जो मालिक है, इसलिए उसकी बात मानना है। वो फरमाता है नहनु नरज़ुकुकुम व इय्याहुम, हम तुम्हें भी रोजी रोटी दे रहे हैं और उनको भी हम दे रहे हैं। जो बच्चा पैदा होगा और जो जानदार होगा, एक चींटी जो अपने बिल में है उसको भी अल्लाह खिला रहा है, और एक मछली जो दरिया में तैर रही है उसको भी अल्लाह खिला रहा है, तुम नहीं हो। इसलिए लोगों के रिस्क पर डकैती मत मारो। चौथी बात यह इरशाद फरमाई गई है के फहाशी मत फैलाओ, फहाशी मत इख्तियार करो, जाहिर में न बातिन में, न अंदर न बाहर, न छुप कर न दिखा कर। फहाशी, अय्याशी, बदमाशी, बद अखलाकी, मुजरिमाना कैरेक्टर और किरदार और मुख्तलिफ उनवाना इख्तियार करके, कल के इस नापाक दौर में मुख्तलिफ उनवानात इख्तियार करके मर्दों और औरतों को नंगा करने वाले, शहवत भड़काने वाले और शैतानी अमल कराने वाले, ये अय्याश और मुजरिम फिल्मों के ज़रिए और थिएटर के ज़रिए और इंसानों के जज्बात भड़का कर नौजवान लड़कों और लड़कियों को आज़ाद करके बंदरों सुअरों के किरदार को फैलाने वाले, ये मुजरिम वो बदमाश हैं जिन्होंने पूरे माशरे की इज्जत लूट ली, आबरू लूट ली, जिन्होंने घरों को वीरान कर दिया, माँ बाप के खिलाफ बच्चों को बागी बना दिया और उन बच्चों को शैतान और इबलीस के हवाले कर दिया। ये वो ख़तरनाक मुजरिम है जो पूरे पूरे माशरे को तबाह करने पर तुले रहते हैं। बेहयाई फैलाना इनका काम है, बद अखलाकी फैलाना इनका काम है, घरों की माशरत को तबाह करना इनका काम है। ये फहाश और अय्याश, ये बदमाश मुसलमानों के नामों से भी मुसलमानों में जो तबाही फैला रहे हैं और गैर मुस्लिमों में जो अपनी हया और शर्म को कत्ल करके सिर्फ पैसे के लिए, सिर्फ लज्जत के लिए, सिर्फ चहवत के लिए जो काम कर रहे हैं, ये सब मुल्क के मुजरिम हैं, इंसानियत के मुजरिम हैं और ये अखलाक के कातिल हैं। इनके बारे में पहचानना ज़रूरी है कि ये कौन लोग हैं। पाँचवीं बात यह फरमाई गई कि किसी की जान मत लेना। हर हर इंसान की जान बेइंतहा कीमती है। एक इंसान की जान के बारे में फरमाया गया कि अगर बेगुनाह किसी इंसान को किसी ने मारा तो गोया उसने पूरी इंसानियत को मारा, तो वो मुजरिम, वो कातिल, वो सफाक खून बहाने वाले, इंसानों के खून पीने वाले आदम खोर भेड़िए जो मुल्कों पर मुसल्लत हो गए हैं, जिनको जंगों में मज़ा आता है, हथियार बेचना उनका काम है, बम बरसाना उनका काम है, आबादियों को मलिया मेट करना, घरों को वीरान करना, छतों और दीवारों को बमों के ज़रिए से गिराकर उसमें रहने वालों के सरों पर, जिस्मों पर पटख देना और मलबों में तब्दील कर देना, ये
पूरी दुनिया इंसानियत के सबसे बड़े कातिल, सबसे बड़े मुजरिम, सबसे बड़े ख़तरनाक किस्म के दरिंदे हैं। तारीख ने ऐसे दरिंदे कभी देखे नहीं। इनके मुकाबले में तो चंगेज़ और हलाकू के जराइम भी हल्के हैं, और तातारियों की जो ताकत और वहशतनाकी थी इनकी वहशतनाकी के मुकाबले में वो भी कम है। तो फरमाया गया कि किसी जान को लेने का तुम्हें हक नहीं है। अल्लाह ने जो कानून बनाए हैं कि अगर किसी ने जुर्म किया है, अगर किसी ने बदअमनी फैलाने का फ़ैसला किया है, अगर कोई बगावत का मुजरिम है और बगावत भी करता है, वो उसके खिलाफ जहाँ जो आदिलाना और मुनसिफाना कानून नाफिज करता है, जो जानों का तहफ्फुज करना चाहता है, जो तमद्दुन को तरक्की देता है, जो सबके हुकूक अदा करता है, उसके खिलाफ बगावत, जाहिर है कि जो खुद मुजरिम है, कातिल है, उसके खिलाफ बगावत फर्ज है। उसके खिलाफ अगर लोगों की जबानें बंद हैं तो वो खुद मुजरिम है, अंधे बहरे गूंगे जानवर हैं। लेकिन जो आदिल हैं, मुनसिफ हैं, हक परस्त हैं, अल्लाह की शरीयत का इत्तेबा करने वाले और अल्लाह के बंदे हैं और नबी के उम्मती हैं और निज़ाम इलाही को नाफिज करते हैं, उनके खिलाफ बगावत करने वाले मुजरिम हैं, खबीस हैं, उनसे जंग करने का हुक्म दिया गया है। पुराने पाक में जिन जिन के बारे में ये हुक्म है कि उनसे मुकाबला किया जाए, या हदीसों में है कि जो उसने इर्तिदाद इख्तियार किया, यानी एक निज़ाम में रहते हुए उसके खिलाफ बगावत की, वो भी यही है दरअसल। एक निज़ाम जो सही है, आदिलाना है, मुनसिफाना है, उसके खिलाफ उसने बगावत की, उसको इर्तिदाद का नाम दिया गया है, वो इसका मुस्तहिक है कि उसको कैफर किरदार तक पहुँचाया जाए। या जो बदकारी और अय्याशी करता है कि शादीशुदा होने के बावजूद जिनाकारी करता है, उसका मुस्तहिक है कि उसको उसको पत्थर मार मार के तबाह कर दिया जाए। छठी बात यह इरशाद फरमाई गई है कि यतीम के माल का ख्याल रखना, एक पाई भी हराम की मत खाना। जो यतीम का माल है उसकी हिफाजत करो, जब वो बालिग हो जाए तो उसके हवाले कर दो, जब उसके अंदर ये सलाहियत पैदा हो जाए कि वो उसको सही तौर पर खर्च करे, और जब तक ये सलाहियत ना हो तो उसकी निगरानी करते रहो, हक अदा करते रहो, उसका पैसा उस पर लगाओ, उसमें से खुद मत खाओ। सातवीं बात ये इरशाद फरमाई गई है कि नाप और तौल में कमी मत करना, तिजारत में धोखा मत दो, मामलात में धोखा मत दो, फ्रॉड मत करो, और लोगों की आंखों से काजल मत छीनो, लोगों के मुंह से लुकमा मत निकालो, लोगों का पेट मत काटो, और चंद पैसों के लिए झूठ मत बोलो, फ्रॉड मत करो, मिलावट मत करो। जो अमल करो इंसाफ के मुताबिक करो, अल्लाह के हुक्म के मुताबिक करो, सही तौलो, सही नापो, ये हुक्म फरमाया गया है। और इसके बाद फिर अल्लाह का ये साथ साथ अल्लाह की तरफ से इसका इजहार फरमाया गया कि जो अहकाम भी अल्लाह की तरफ से दिए जाते हैं उसमें इस बात को मलहूज रखा जाता है कि ला नुकल्लिफु नफ्सन इल्ला वुसअहा, जो भी हम हुक्म देते हैं तो इंसान की इस्तेताअत को मलहूज रखते हुए देते हैं। इंसान की इस्तेताअत से बाहर कोई हुक्म शरीयत में नहीं है। शरीयत कोई ऐसा हुक्म नहीं लाती है जो इंसान के बस में ना हो, उसकी कुदरत से बाहर हो, उसकी वसअत से बाहर हो। इसीलिए शरीयत की वसअत का यह आलम है कि अगर कोई शख्स नमाज, जो फ़र्ज है, बहुत मुअक्कत फ़र्ज है, खड़े होकर नहीं पढ़ सकता, तो इजाज़त के बैठ कर पढ़ ले, बैठ कर भी नहीं पढ़ पा रहा है तो लेट कर नमाज पढ़ ले, इशारों से पढ़ ले, लेकिन उसको नमाज उस वक्त तक अदा करना है जब तक उसके अंदर होश, और अगर होश भी चला जाए तो फिर उस वक्त उस पर नमाज उस हालत में लाजिम नहीं रहती। तो अल्लाह की तरफ से इंतजाम है, तहारत पानी से हासिल करना है, लेकिन अगर पानी का इस्तेमाल किसी वजह से मुजर है या पानी मिल नहीं रहा है तो मिट्टी पर हाथ मार के तयम्मुम कर लेना है, पाक मिट्टी पर हाथ मार के अपने चेहरे पर फेर लेना है और हाथों पर फेर लेना है। आसानियां पैदा की गई हैं, दीन मुसीबत नहीं है। दीन को जो शख्स मुसीबत बनाता है, मुश्किल और दुश्वार बनाकर पेश करता है, ये उसके दिमाग की खराबी है। वो दीन की सही तलकीन नहीं करता, सही तबलीग नहीं करता, वो दीन को अव्वा बनाता है, भूत बनाता है, बनाया। और फिर ये फरमाया गया है
کہ بات جو بھی ہو عدل و انصاف کے مطابق، اور عدل و انصاف میں یہ نہ دیکھا جائے کہ رشتہ دار میرا کون ہے، باپ ہو، بیٹا ہو، بھائی ہو، دوست ہو، تعلق کسی نوعیت کا بھی ہو، عدل کا قتل نہیں ہونا چاہیے. انصاف بہرحال انصاف ہے، وہ اوپر رہے گا، کیونکہ انصاف اللہ کی کا حکم ہے، اور اللہ کا حکم سب کے اوپر رہے گا، اللہ کے حکم کے اوپر کوئی نہیں ہے. اس لیے جب بھی کوئی مسئلہ پیش آئے گا تو اس میں منصفانہ فیصلہ کرنے کی کوشش ہوگی، اور انصاف ظاہر ہے کہ اللہ بتاتا ہے، انصاف اللہ کے علاوہ اور کوئی بتانے والا نہیں ہے. اللہ کے نبی اللہ کی بات ارشاد فرماتے ہوئے انصاف کے اصول متعین فرماتے ہیں، طریقے متعین فرماتے ہیں. اور پھر اسی طرح جو ذمہ داریاں ڈالی گئی ہیں، جو فرائض عائد کیے گئے ہیں، ان میں سے ایک فریضے کا تذکرہ فرمایا گیا کہ جو بھی عہد ہو اسے پورا کرو، معاہدوں کو پورا کرو. ظاہر ہے کہ معاہدہ پورا کرنے کا مطلب یہ ہے کہ جو معاہدہ جائز ہو. اگر کوئی معاہدہ ہی ناجائز ہے، کوئی ایسی بات طے کی جو حرام ہے، تو ظاہر ہے کہ حرام کو تو چھوڑنے کا حکم ہے، اس سے تو دور رہنے کا حکم ہے. جس نے کوئی معاہدہ ناجائز بنیاد پر کیا وہ مجرم ہے، اس کا معاہدہ تو توڑ دیا جائے گا. لیکن جو معاہدہ صحیح بنیادوں پر ہے، جو معاہدہ کسی جائز امر پر کر دیا گیا، وہ جائز امر معاہدے کی وجہ سے واجب اور فرض ہو جاتا ہے. جب تک معاہدہ نہیں تھا، وعدہ نہیں تھا، تو ایک جائز بات جائز تھی، اسے اختیار بھی کر سکتے تھے، نہیں بھی اختیار کر سکتے تھے. کسی جائز امر کو بغیر حرام کیے ہوئے ترک کرنے پر کوئی مؤاخذہ نہیں، لیکن حرام کو اختیار کرنے پر پکڑ ہے، اور فرض یا واجب کو ترک کرنے پر پکڑ ہے. اور جو چیزیں مباح ہیں اور جائز ہیں ان کے بارے میں اختیار دیا گیا ہے. لیکن جب انسان کسی جائز بات کے بارے میں معاہدہ کر لیتا ہے، معاہدہ کسی سے زمین کے بارے میں، مکان کے بارے میں، دکان کے بارے میں، پیسے کے بارے میں، اور کسی نوعیت کے کسی مسئلے کے بارے میں کسی سے پیک کیا، معاہدہ کیا، تو اس معاہدے کو پورا کرنا لازم ہو جاتا ہے، اور وہ عمل پھر اس معاہدے کی وجہ سے فرضیت کا درجہ حاصل کر لیتا ہے. فرمایا گیا کہ یہ اللہ کی طرف سے تمہیں احکامات دیے جا رہے ہیں تاکہ تم ہوش میں آؤ. اور یہ جو بتایا جا رہا ہے، یہ جو حلال و حرام کی تفصیلات ذکر کی جا رہی ہیں، اور فرائض اور واجبات بنیادی نوعیت کے بیان کیے جا رہے ہیں، یہ صحیح راستے کی رہنمائی کرتے ہیں، اور اس راستے پر ہی چلنا ہے جو اللہ کی طرف سے صراط مستقیم قرار دیا گیا ہے. اس سے ہٹنے کا کوئی جواز نہیں ہے. ادھر ادھر کے راستوں پر چلنے والا لازماً گمراہ ہو کے رہتا ہے. جو شاہراہ عام ہے، جو طے شدہ اللہ کی طرف سے راستہ ہے، جس کو صراط مستقیم قرار دیا گیا ہے، جس کی دعا ہر مسلمان پر لازم کی گئی ہے کہ اہدنا الصراط المستقیم، اللہ سے صراط مستقیم کی دعا مانگتا رہے. تو اس صراط مستقیم کو اللہ نے بیان کر دیا ہے، نبی نے بیان کر دیا ہے، قرآن نے بیان کر دیا ہے، کوئی بات ڈھکی چھپی نہیں چھوڑی گئی ہے. اس لیے ظاہر ہے کہ اس سیدھے راستے پر چلتے رہنا ہے، اور ادھر ادھر کے راستوں سے اپنے کو بچانا ہے. یاد رکھنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ایک وقت اپنی کتاب عطا فرمائی تھی، جس کو تورات کے نام سے ہم جانتے ہیں. اس میں اللہ نے ان کے لیے تفصیلات احکام کی بیان کر دی تھی، اور حضرت موسیٰ اور ان کی قوم کے لیے اس کو ہدایت نامہ بنایا گیا تھا، دستور العمل قرار دیا گیا تھا، اور اللہ تعالیٰ نے اپنی رحمت کے لیے کا انتظام تورات کے ذریعے فرمایا تھا. ایک وقت تھا کہ اللہ نے تورات کو بطور ہدایت نامے کے اتارا تھا، ایک وقت تھا کہ اللہ تعالیٰ نے انجیل کو ایک ہدایت نامے کے طور پر اتارا تھا. اب یہ فرمایا جا رہا، وَهَذَا كِتَابٌ أَنزَلْنَاهُ مُبَارَكٌ، اب یہ کتاب ہم نے اتاری ہے جو بابرکت ہے، فَاتَّبِعُوهُ، اب اس کی پیروی کرو. تورات منسوخ ہو گئی، انجیل منسوخ ہو گئی، زبور منسوخ ہو گئی، ان کے جو احکام قرآن میں بیان کیے جا رہے ہیں اور ان کے اتباع کی بات کہی جا رہی ہے وہ باقی. لیکن قرآن پاک نے جن احکام کو منسوخ کر دیا، جن تفصیلات کو منسوخ کر دیا،
वो अब उन किताबों से नहीं ली जाएंगी। अब कुरान पाक मरजा है, कुरान दस्तूर है और कुरान हिदायतनामा है और बाबरकत किताब है। अब इसकी पैरवी की जाएगी, इसी कुरान के ज़रिए अब अल्लाह की रहमत नाजिल होगी। इसी कुरान के मुबल्लिग हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे और इसी कुरान की बरकात और रहमतों की वजह से आपको अल्लाह ने रहमतुल लिल आलमीन बनाया। इसलिए अब कुरान को दस्तूर समझते हुए, कानून मानते हुए, अल्लाह का फ़ैसला तस्लीम करते हुए और अल्लाह की मुबारक किताब मानते हुए इख्तियार करना है। और ये नहीं कहना है कि हमसे पहले जिन लोगों पर किताब उतरी थी हमें नहीं मालूम कि उसमें क्या था और हमने तो उसका मुताला किया नहीं, और हमारे ऊपर कोई किताब उतरती तो हम ज़्यादा ही हिदायत हासिल करते। इन फजूल बातों में कुछ नहीं रखा है, ये बकवास है काफिरों की, ये काफिरों और मुनकरों की बकवास है। तुम्हारे पास कुरान आ गया, आखिरी किताब है, हम पूरी इंसानियत के लिए हिदायतनामा है। अब इधर उधर की बकवास के कोई माना नहीं, तुम तौरात जानो या ना जानो, इंजील जानो या ना जानो, उनका दौर गुजर चुका, वो मनसूख हो चुकी, अब कुरान जानो, कुरान पढ़ो, कुरान समझो, कुरान पर अमल करो। لقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة, तुम्हारे पास दलील आ चुकी है, हुज्जत आ चुकी है, बुरहान वाज़े किया जा चुका है और हकायक तुम्हारे सामने आ गए, हिदायत आ गई, रहमत आ गई। अब जो शख्स अल्लाह की आयतों का इनकार करेगा और उनसे एराज करेगा, उससे बड़ा जालिम और मुजरिम कौन हो? ऐसे लोग इंतज़ार कर रहे हैं फरिश्तों का कि आकर डंडे बजा दें, आकर सर फाड़ दें, भेजे निकाल दें, अजाब इलाही बरसा दें, जलजलों में ज़मीन दोस्त कर दें, इसके इंतज़ार में बैठे परवरदिगार आ जाए, क़यामत बरपा कर दी जाए, क़यामत की निशानियां दिखा दी जाएं और फिर उस क़यामत मुसल्लत कर दी जाए, इसके इंतज़ार में बैठे हो? याद रखो कि क़यामत की निशानियों के ज़ुहूर के बाद किसी का ईमान मोतबर नहीं होगा। जैसे किसी की ज़िंदगी के आखिरी दौर में जब जान निकलने लगती है और इहतिज़ार का आलम होता है और सांस उखड़ने लगती है और आँख पथराने लगती है तो उस वक्त का ईमान काबिले कबूल नहीं होता। वही ईमान काबिल कबूल होता है जो ज़िंदगी में सेहत के साथ, समझ के साथ, जब तक आखिरत का मुशाहदा नहीं हो रहा है उस वक्त का जो ईमान है वो मोतबर है, लेकिन आखिरत जब दिख गई, मौत खड़ी नज़र आ रही है और आखिरत के मनाजिर सामने आने लगे, दुनिया पीछे चली गई, बांध कर दी।